हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे एक ऐसे हर्बल कफ सिरप के बारे में जिसका नाम कासा फ्री हल्दी कफ सिरप होता है। इस सिरप को मेडवर्क फार्मा कंपनी द्वारा बनाया जाता है। अगर आपको बार बार खांसी, गले में खराश, कफ, बलगम या खराश टाइप या कोई परेशानी है जिससे आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, तो इस दवा को आप डॉक्टर के निर्देशानुसार दिन भर में 3 टाइम एक एक ढक्कन पी सकते हैं। अगर आपको बार बार कफ जैसी समस्या होती है या आपका गला सूखा सूखा रहता है जिससे आपको बार बार खांसी आती है, तो इस दवा को पीने से आपको खांसी जैसी समस्या दूर हो जाती है और गले में जमा कफ को बाहर निकाल देती है।